अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अरसलान खुरम और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक। तो काफ़ी सारे दोस्तों ने एलईडी बल्ब के बारे में कहा था कि इसको रिपेयर कैसे करना है, तो इस पे वीडियो बनाए ज़रा। तो आज मैं इस पे वीडियो बना रहा हूँ। ये एक एलईडी बल्ब जो कि ख़राब है, लोकल ही कंपनी है कोई। तो सबसे पहले इसे देखते हैं ओपन कैसे करना है। इसे ऐसे घुमा के, कुछ होते हैं काफ़ी टाइट होते हैं यहाँ से और कुछ के अंदर लॉक लगे होते हैं, तो आपने ऐसे घुमा के थोड़ा सा बाहर को खींचना है तो ये खुल जाएगा। ऐसे ये लॉक के बगैर है। तो सबसे पहले आपने देखना है, इसमें ज़्यादातर 99% यही चांस होता है कि ये एलईडीज़ जो लगी होती हैं ना, यही ज़्यादातर ख़राब होती हैं। और अंदर जो सर्किट लगा हुआ है वो मोस्टली ठीक ही होता है। और ये एलईडीज़ जो होती हैं ये सीरीज़ में लगी होती हैं। अगर इनमें से एक भी ख़राब हो जाए तो ये सारी एलईडीज़ ऑफ हो जाती हैं, मतलब वो पाथ नहीं मिलता उनको, जिसकी वजह से एलईडीज़ नहीं चलती। तो देखते हैं आप। अच्छा, सबसे पहले आपने ऐसे करना है कि हर एक एलईडी को मीटर के साथ चेक करना है। उसके बाद अगर मीटर अवेलेबल नहीं है तो आपने ऐसे करना है, इसमें जो ये ब्लैक कलर का निशान है ना, ये ब्लैक कलर का, जिस एलईडी पे ब्लैक कलर का निशान होगा, ये नज़र आ गया होगा आपको, ये वाला, वो एलईडी ख़राब होगी। मोस्टली ऐसे जिसमें निशान होता है वो ज़्यादातर ख़राब होती हैं। कुछ वैसे हो जाती हैं लेकिन इनकी मेन निशानी यही है, जब इन पे ये ब्लैक इस तरह का निशान जिस एलईडी पे होता है वो ख़राब होती हैं। तो सबसे पहले इसको चेक करते हैं, इस एलईडी की जगह कोई और एलईडी लगा के इसके ऊपर, अगर तो चलता है तो ठीक है, नहीं तो इस पूरी चिप को हम चेंज करेंगे या सर्किट चेक करेंगे नीचे से। तो सबसे पहले हम ये इस एलईडी को चेक करते हैं कि आया कि वाकई ये जिसमें निशान है ये एलईडी ख़राब है या मेरा अंदाज़ा ही है। तो सिंपल आपने एक एलईडी लेनी है, ये 3 mm की ये एलईडी। इसको आपने पहले यहाँ से पकड़ के, यहाँ से ऊपर से पकड़ना है, तार को टच नहीं करना, ऐसे लगा के पहले आपने चेक करना है। ठीक है, तो हम पहले चेक करते हैं। तो व्यूवर्स, हम इसे लगा के चेक करते हैं पहले क्या कि मेरा अंदाज़ा ठीक है या नहीं। ये इसके ऊपर लगा दिया। अभी एलईडी को पकड़ के यहाँ से ग्लास से पकड़ना है, जो ऊपर शीशा जो लगा हुआ है ना, यहाँ से आपने पकड़ना है सेफ्टी के लिए। इसे पकड़ के ऐसे आपने, ये जो मैंने आपको ब्लैक ये एलईडी बताई थी कि जिसके ऊपर ब्लैक निशान है, ये वाली, ये वही मोस्टली ख़राब होती है। तो जिस पे इस तरह का ब्लैक निशान हो, अगर मीटर ना हो तो उस सूरत में आप ये निशानी रख लें। तो मोस्टली ऐसे हो जाता है, ये जिससे ऊपर ब्लैक निशान आ जाता है वो ख़राब हो जाती है एलईडी। नहीं तो ज़्यादातर बेहतर यही है कि आप मीटर के साथ चेक कर लें, मल्टीमीटर के साथ। तो हम चेक करते हैं इसे, ये पॉजिटिव और इस साइड पे नेगेटिव। ये देखें, ये ऑन हो गई है, तो इसका मतलब है यही एलईडी ख़राब है, बाकी सारी ठीक है, क्योंकि सीरीज़ में लगी होती है। इनमें अगर एक भी एलईडी ख़राब हो जाए तो सारा जो पाथ है किसी और एलईडी को वो करंट मिल नहीं पाता, जिसकी वजह से पाथ कंप्लीट नहीं होता और एलईडीज़ ऑफ हो जाती हैं। तो हम इस पे लगाते हैं एलईडी। ये देखें फ्रेंड्स, मैंने एलईडी लगा दी है यहाँ पे। अब टेस्ट करते हैं। ये देखें, ये पॉजिटिव वायर है और ये नेगेटिव, मतलब जो पहले एलईडी ख़राब हुई थी
उसके ऊपर लगा दिए पॉजिटिव और नेगेटिव को। ठीक है, इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखना है, पॉजिटिव और नेगेटिव का। अब चेक करते हैं इसे। ये देखें फ्रेंड्स, ये एलईडी जो कि चल चुकी है, एलईडी बल्ब किट जो थी, ये देखें फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो मैं आपको बेहतर मशवरा यही देता हूँ कि आप मीटर के साथ इसे अच्छी तरह चेक कर लें। लेकिन जो मेरा आइडिया था वो तकरीबन 100% सही निकला कि जिस एलईडी के ऊपर ब्लैक कलर का छोटा सा हल्का सा माइनर सा निशान हो, वो एलईडी ख़राब होती है। और ज़्यादातर ये एलईडी ख़राब होती है इनमें से, क्योंकि ये सीरीज़ में लगी होती हैं, इनमें से एक भी ख़राब हो जाए तो बाकी वर्क नहीं करती। तो आपने चेक कर लेना है पहले एक एक एलईडी को, उसके बाद अगर ख़राब हों सारी तो इस पूरी किट को चेंज कर लेना है। ये मार्केट से मिल जाती है, इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट से। फ्रेंड्स, प्लीज़ लाइक दिस वीडियो, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियोज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।